and we'll share the recording a little later. I would suggest, okay, great. So a lot of people have put messages in the chat box about thumbs up and all that. Wonderful. So when we start, can we have a little poll on the screen? Please poll screen per poll. Darling. If somebody is not hearing, that means you're not connected to audio. Okay, there's a poll. Niranjan, can we have the poll, please? की तरफ यहाँ पे आपका ध्यान लाना चाहते हैं. वी वॉन्ट टू ब्रिंग योर अटेंशन टू द सिम्टम्स ऑफ डायबिटीज. ओके, इट ऑल्सो आस्क्स यू व्हाट ऑल यू हैव ट्राइड. ओके, इट ऑल्सो आस्क्स यू वेदर दे वर इफेक्टिव और नॉट. ओके, सो दोज हु कैन पार्टिसिपेट इन द पोल, पार्टिसिपेट इन द पोल. Some people are saying sound, please. So you are not connected to the audio. We can see from our end also. Please connect to the audio. Please post a message about connecting to audio. Others can hear me. Baki sab log mujhe sun pa rahe hain. Can you all hear me? Give me a thumbs up. Give me a thumbs up. Because this also means yes, and this also means yes. So give me a thumbs up. Give me a thumbs up. That will be wonderful. Okay. If others who can see me, they can hear me. That means the person who is not able to hear me is not connected. Okay. So you have participated in the poll. Now this poll is the starting point of this webinar. Okay. थोड़ा सा अपने बारे में बताते हैं. Then we will tell you a bit more about. We will. So who are we? What are we? Okay. So well, if you can see my screen, this is intro webinar for Kumbhak therapies for reversal of diabetes type 1 and type. इस कोर्स में कोई डाइट्स नहीं होती है. देर आर नो एक्स्ट्रा गैजेट्स, नो एक्स्ट्रा एक्सरसाइज. एंड दिस इज अ फ्री इंट्रो वेबिनार. इसमें सिर्फ हम कुंभक थेरेपी की प्रैक्टिसेस आपको सिखाते हैं. दिस इज अ फ्री वेबिनार. Who are we? We are Astika Wellness Private Limited. What is our vision? Our vision is ki har vyakti jo bhi hai puri duniya mein uske paas wo shamta aaye taki wo kisi bhi prakar ke chronic ailment se bahar aa paaye aur apni dependence jo hai chemical medicine ke upar wo kam se kam kar paaye. So how do we go about it? We teach Kumbhak therapy solutions which are based on pran shakti diagnosis. Okay, these are customized solutions. Ye general solutions nahi hote hain. These are customized solutions. Kafi logon ke liye online therapy naya hoga, but we have been doing this since November 2019. Over 10,000 people have done our programs, and success rate in terms of improvements in symptoms and problems is 80%, 75 to 80%, it varies. Okay, we are registered in Delhi NCR, but our services are online. Okay, I am also, our website is astikakumbhak.com. We are also registered in Startup India. Our courses are designed by Swami Raj Vibhu. We offer various courses. Hum kafi courses alag alag prakar ke offer karte hain online. Diabetes, thyroid, BP and heart, cancer, respiratory ailments. Okay, this webinar is about diabetes. This webinar is about, we are going to focus on the problem of diabetes. Okay, our team is made up of people including myself who are Kumbhak mentors and practitioners who have may use Kumbhak to come out of various chronic ailments. So sabse pehle थोड़ी सी दिशा बदलते हैं. जब तक हम प्रॉब्लम नहीं समझेंगे तो ये नहीं समझ आएगा कि सॉल्यूशन क्या होगा. ओके, सो वन पर्सन हु हैज लुक्ड इनटू दिस एंड फाउंड दैट डिस्पाइट इंक्रीज इन सो मेनी हेल्थ इनिशिएटिव्स, क्रॉनिक एलिमेंट्स आर ऑन द राइज. लोगों को डायबिटीज में आर नॉट गेटिंग रिलीफ द वे दे एक्सपेक्टेड टू बी. ओके, his name is Swami Raj Vibhu. He's a rare Kumbhak yogi and human mechanics exponent. He has designed Kumbhak therapy. He's also an expert on root cause determination and customized solutions. In do cheezon ke bare mein hum aur bhi baat karenge.
His methods have helped people in many, many medically untreatable problems. Besides this, he has designed programs for chronic ailments, for neuromuscular skeletal issues, for natural conception and pregnancy management, for program for children under 16. And he's doing a lot of research on reviving lost traditional Ayurveda Siddha preparation, research on bringing Ayurveda diagnosis and solutions up to the current times. Okay, so now one question to everyone. आप में से कितने लोग ये समझते हैं डायबिटीज इज इक्वल टू शुगर लेवल? कितने लोग ऐसा समझते हैं? आई पुट इट इन द चैट बॉक्स, पुट इट इन द चैट बॉक्स। हाँ हाँ, ज्यादातर लोग ऐसे ही समझते हैं कि डायबिटीज इज इक्वल टू शुगर लेवल। यस, विच इज ओके बिकॉज ऐसा ही बताया गया है। और यस, आई वुड बी सरप्राइज्ड इफ 100 पीपल, इफ 90 पीपल फ्रॉम द प्रेजेंट से yes, I believe so. Yes, okay. Because that is what has been told to us. Sugar level, sugar level. तो sugar level, अच्छा मजेदार चीज ये भी है, काफी लोग सब कुछ try करते हैं, कुछ लोगों के sugar level नीचे नहीं आते हैं तो yes or no? हाँ, सब कुछ try कर लिया including medicine, फिर भी sugar level नीचे नहीं आता है, right? और शुगर लेवल नीचे लाने के बाद भी, शुगर लेवल नीचे लाने के बाद भी क्या प्रॉब्लम्स लाइक न्यूरोपैथी, प्रॉब्लम्स लाइक हंगर पैंग्स, प्रॉब्लम्स लाइक फ्रीक्वेंट यूरिनेशन, लो एनर्जी, क्या ये चली जाती है? बिग क्वेश्चन मार्क, बिग क्वेश्चन मार्क। ओके, हाँ, पेन्स वगैरह भी जो है ये सब बरकरार रहते हैं। सो लॉट ऑफ पीपल स्पेंड टाइम, लॉट ऑफ एफर्ट, मनी टू ब्रिंग डाउन देयर शुगर लेवल्स, बट There must be something more to it. कुछ और होगा। हाँ, तो डायबिटीज का एक नया तरीका हमें देखना पड़ेगा। We'll have to look at the problem in a slightly different way. Only then a solution is possible. So over the next 30-40 minutes, we'll listen to Swami Raj Vibhu, who will tell us a new perspective on diabetes. Now this is very very important. This is important because हमें solution तक आने के लिए अपना थोड़ा माइंड को ओपन करना पड़ेगा, आंखों को खोलना पड़ेगा, कानों को खोलना पड़ेगा, और मोस्ट इंपॉर्टेंटली वेब कैमरा ऑन रखना पड़ेगा। वेब कैमरा भी खोल के रखेंगे तो वी कैन पार्टिसिपेशन रहेगा। डायबिटीज का एक पक्ष होता है, डायबिटीज का एक पक्ष होता है इम्पेशेंस। ये कोई इसके बारे में बात नहीं करता, मुझे अभी बताओ, अभी चाहिए, अभी चाहिए, अभी चाहिए, सब कुछ अभी चाहिए। अनकंट्रोल्ड माइंड, अनकंट्रोल्ड रिएक्शंस ऑफ दिस थिंग। सो वील टेक क्वेश्चंस लाइक कैन डायबिटिक, नॉन डायबिटिक डू दिस, लेटर ऑन विल आंसर दोस क्वेश्चंस। अभी जस्ट होल्ड योर क्वेश्चंस ओवर द नेक्स्ट 30-40 मिनट्स, लिसन टू स्वामी राज विभु ऑन अ न्यू पर्सपेक्टिव ऑफ डायबिटीज। ओके, सो बी हियर। तो डायबिटीज और इसको एक देखने का अलग तरीका। सो दिस इज कुंभक थेरेपी, है ना? तो विल स्टार्ट विथ डिफाइनिंग कुंभक एंड विल एंड विथ सॉल्यूशन, कुंभक सॉल्यूशन। स्टार्ट वहां से करेंगे, बीच में हम डायबिटीज को डिफाइन करेंगे, हम बताएंगे डायबिटीज है क्या, और फिर आप क्या कर रहे हैं उसको ठीक करने के लिए, क्या वो सही तरीका है, और फिर क्या करना चाहिए, ये सारी चीजें वन बाय वन हम डिस्कस करते हैं। तो कुंभक को डिफाइन करते हैं पहले। तो किसी भी इकोसिस्टम में, इन एनी इकोसिस्टम, कुंभक इज बेसिकली द प्रेशर आर्किटेक्चर ऑफ एन इकोसिस्टम विच ड्राइव्स ऑल द फंक्शन इन इट। अब ये बड़ा गंभीर सा स्टेटमेंट है, हिंदी में भी बता दूं एंड देन विल अंडरस्टैंड इट, उसको समझेंगे। तो अब हिंदी में, किसी भी पारिस्थितिकी तंत्र की दबाव संरचना जो उसकी कार्य प्रणाली का संचारण करती है वो कुंभक है।
अब इसको हम अपने बॉडी में समझते हैं, ज्यादा समझ में आएगा। पहले नेचर में, बारिश कैसे होती, किसी जगह पे बारिश कैसे होती, ये सभी ने क्लास में स्कूल में पढ़ा है। एक जगह लो प्रेशर बनता है, दूसरी जगह हाई प्रेशर बनता है, हाई प्रेशर से बादल लो प्रेशर की तरफ में आते हैं और वहां बारिश करते हैं। इसी को हम क्या कह रहे हैं, प्रेशर आर्किटेक्चर या मैप। पर बाहर भी नेचर में भी हम ये कह रहे हैं, इकोसिस्टम में हम ये कह रहे हैं, मगर आपके शरीर के इकोसिस्टम में भी यही है। आपके शरीर के अंदर कोई भी चीज एक जगह से दूसरी जगह कैसे जाती है, आपके प्रेशर मैप के हिसाब से। ब्लड का फ्लो होता है, लिम्फैटिक फ्लो होता है, फूड का फ्लो होता है, हार्मोन का फ्लो होता है। तो इसी को हम कह रहे हैं कि आपके बॉडी का एक प्रेशर मैप है। उसका जो वो उस चीज को प्रेशर मैप को कंट्रोल कर रहा है, जिसकी वजह से सारे काम काज होते हैं आपके शरीर, एवरी फंक्शन दैट हैपन्स इन योर बॉडी, उसको कुंभक है। दैट एस्पेक्ट विच कंट्रोल्स एवरीथिंग इन योर बॉडी इज कुंभक। थोड़ा सा और समझते हैं, आई इलैबोरेट इट अ लिटिल, थोड़ा थोड़ा करके इसको इलैबोरेट करेंगे, समझेंगे, आप सभी को समझ में आएगा। मगर आपको ना अपने दिमाग खोल के रखने पड़ेगा, क्योंकि ये चीजें आपने कहीं पढ़ा नहीं, सुना नहीं, मगर ये जिया है, यू हैव लिव्ड दिस, सो यू आर इंटेलिजेंट पीपल एंड यू कैन अंडरस्टैंड। सो यू नो इन द बॉडी, शरीर के अंदर व्हाट आर द वेरिएशन यू कैन इजिली सी, कौन कौन सी चीज आप बदलाव आप आसानी से देख सकते हैं, आपके शरीर का बढ़ना या कम होना, फैट बढ़ना, मसल कम होना, ये देख सकते हैं ना। दिस इज वॉट यू सी, यू कैन ऑब्जर्व, मेरा वेट कम हो गया, मेरा वेट ज्यादा हो गया, मसल लॉस हो रहा है, ये चीज आप देख सकते हैं। दूसरी चीज क्या देख सकते हैं, टेम्परेचर वेरिएशन। टेम्परेचर वेरिएशन, पहले तो कोल्ड टेम्परेचर में भी कोई प्रॉब्लम नहीं था, नथिंग यूज टू हैपन, आई वुड रादर लव कोल्ड टेम्परेचर, नाउ आई कांट बेयर इवन एसी, एसी में भी थोड़ा तकलीफ हो रही है। तो टेम्परेचर, हाउ योर बॉडी इज टेम्परेचर वेरी, ये आप महसूस कर सकते हैं। टेम्परेचर ऑल्सो टेम्परामेंट, डायबिटीज वालों का टेम्परामेंट तो गड़बड़ हो जाता है ना, यू रिएक्ट मोर देन व्हाट इज रिक्वायर्ड, इजंट इट, एंड समटाइम्स बिकॉज ऑफ लैक ऑफ एनर्जी यू डोंट इवन रिएक्ट, बट देर इज ऑलवेज अ चेंज ऑफ टेम्परामेंट फ्रॉम वॉट यू हैव ऑब्जर्व योर सेल्फ बिफोर, पहले से कुछ बदल गया ना। टेम्परेचर, तीसरी चीज आप क्या देख सकते हैं, एक्टिविटी, या तो शरीर बहुत लूज हो गया, एक्टिविटी कम हो गई, या तो कोई चीज कंट्रोल में नहीं आ रहा, एक्टिविटी कंट्रोल में ज्यादा हो गया, मेंटल एक्टिविटी बहुत बढ़ गया, आप रोक ही नहीं पा रहे, कोई चीज दिमाग में घुस गई, चल रही है चल रही है चल रही है। सो एक्टिविटी लेस और मोर, दोनों तरीके से। अब जरा समझिए इसको, एक्टिविटी इज कॉल्ड एज वात, ये शब्द आपने सुना होगा, वात पित्त कफ, सुना है ना, आयुर्वेदिक कॉन्सेप्ट। मैं आपको आयुर्वेदिक कॉन्सेप्ट इन रियल सेंस समझा रहा हूं, जो कि आप खुद कंट्रोल करके अपने आप को ठीक कर सकते। सो वात टेम्परेचर इज पित्त एंड मटीरियल, है ना, फैट का बढ़ना, मसल कम होना, मटेरियल इज कफ, कफ पित्त वात, बट दे डोंट एक्ट इन आइसोलेशन, वो तीनों अलग अलग काम नहीं करते, दे एक्ट टुगेदर, ये तीनों साथ में काम करते हैं, और इन तीनों को कौन कंट्रोल करता है, कुंभक। So, अब मैं आपको थोड़ा डायबिटीज का डेफिनेशन बता रहा हूं, क्या। सो वन डेफिनेशन ऑफ डायबिटीज, मैं आपको एक डेफिनेशन डायबिटीज का दे रहा हूं, ये तीन मैंने बोला ना, वात पित्त कफ, नाउ दीज आर बाइफर्केटेड इनटू फाइव फाइव कैटेगरीज, ये पांच पांच कैटेगरी के आगे चल के हो जाते हैं, आप गूगल करोगे मिल जाएगा ना, गूगल करोगे आपको मिल जाएगा। तो उसी में से
मैं एक डेफिनेशन दे रहा हूं, देर कैन बी सिक्स डिफरेंट डेफिनेशन और यू कैन एक्चुअली इलाबोरेट डायबिटीज इन दैट मैनर, बट उसमें से एक समझेंगे और देखेंगे कि कैसे आगे बढ़े, वो क्या है, कैसे आगे बढ़े, उसको कैसे ठीक कर सकते. सो टू अंडरस्टैंड दैट, उसको समझने के लिए, जब भी आप भोजन करते हैं, वेन एवर यू टेक फूड, वॉट हैपन्स, क्या होता है, दैट फूड का रस निकलता है, जूसेस निकलते हैं, एंड इट कन्वर्ट्स टू ब्लड, इजंट इट, यही होता है आपके बॉडी में, ब्लड में कन्वर्ट होता है ना, सब कुछ जो खाते हैं वो ब्लड में कन्वर्ट. नाउ जूस में आपका स्टैंप नहीं है, ब्लड में आपका स्टैंप है, आपका ब्लड बिल्कुल अलग है दूसरे से, हाँ या ना भाई, खून के रिश्ते होते हैं ना, आपका खून अलग है दूसरे से. सो जब जूस निकालेंगे, वो तो आप अपने जूसर में भी निकाल सकते हैं, बट जब वो ब्लड में कन्वर्ट होगा तो कैसा कन्वर्ट होगा, आपकी जो आइडेंटिटी है, जो आपका स्टैंप है, नेचर है, उसके हिसाब का कन्वर्ट होगा, इट विल कन्वर्ट टू योर आइडेंटिटी, है ना, तभी आपका शरीर लेगा, दैट is only when your body will absorb it, otherwise not. So this conversion into your identity is done by something called as samana vayu. Saman matlab mere jaisa ban gaya. Dhyan se samajhiye, ye cheez hai na, evident hai, aap jante hain, magar aapne padhai likhai kuch aur kar liya na, because you have been, there is another narrative which you have been trained into, but this is something which will create a solution. So this is called a samana vayu, which gives the juices your identity. Blood ban jata aapka. Aur ye vayu mein to saman vayu karega in terms of vayu, but in terms of pitta, a particular pitta called as ranjak pitta will do that. Yahi kaam पित्त कौन सा करेगा, रंजक पित्त, ये कहां पे, वेयर इज दिस, इन योर लिवर एंड स्प्लीन, वहीं पे ब्लड बनता है. सो योर लिवर एंड स्प्लीन हैज रंजक पित्त विच कन्वर्ट्स द जूसेस इनटू ब्लड, योर आइडेंटिटी, ठीक है ना. अब एक चीज और, व्हेन द फूड हैज दिस एबिलिटी टू ट्रांसलेट और टू गेट ट्रांसफॉर्म्ड इनटू जूसेस, जब आपका भोजन सही तरीके से फ्लूइड बनेगा, फ्लूइड में ट्रांसफॉर्म होगा, तभी ब्लड बनेगा, ओनली देन इट विल बिकम ब्लड. सो दैट कफ इज कॉल्ड एज क्लेदक, द एबिलिटी टू बिकम जूसेस टू गेट कन्वर्टेड इनटू ब्लड. तो अगर ये काम नहीं हो पा रहा तो उसको क्या कहेंगे, दैट कंडीशन इज कॉल्ड, उस कंडीशन को क्या कहेंगे, सम रंजक क्लेद दोष. यानी आपका फूड आपकी प्रॉपर एब्जॉर्बेबल आइडेंटिटी या ब्लड में कन्वर्ट नहीं हो पा रहा, तो ब्लड का कॉन्स्टिट्यूएंट, द कॉन्स्टिट्यूएंट ऑफ ब्लड विल वेरी. अब वो यूटिलाइजेबल नहीं है, उसके अंदर जो चीजें हैं आपका शरीर यूज नहीं करेगा, वो गड़बड़ हो गई. अनदर एग्जाम्पल टू अंडरस्टैंड इट, आप कोई चित्र बना रहे हैं, यू वॉन्ट टू मेक समथिंग, मगर आपके हिसाब से नहीं बना, यू कुडंट मेक इट अकॉर्डिंग टू योर विश, व्हाट विल यू डू, क्या करेंगे, ऐसे मोड़ेंगे कागज को, फेंकेंगे, दूसरा कागज उठाएंगे, दोबारा से बनाएंगे, यू मेक इट अगेन, इजंट इट. तो आपका शरीर भोजन को अपने तरीके के ब्लड में नहीं कन्वर्ट कर पा रहा, सो व्हाट विल योर बॉडी डू, इट विल डिमांड मोर फूड एंड थ्रो आउट वॉट एवर इट हैज कन्वर्टेड. तो कितने को हंगर पैंक्स हो रहे और कितने को फ्रीक्वेंट यूरिनेशन हो रहा है, जरा अपने शरीर के हिसाब से सोचिए, आपका शरीर आपके भोजन को यूटिलाइजेबल एंटिटी, इस्तेमाल करने लायक चीज में कन्वर्ट नहीं कर पा, तो वो बार बार कन्वर्ट करने की कोशिश करेगा, बार बार भोजन मांगेगा आपसे, हंगर पैंग्स हो रहे हैं ना,
और जो उसने क्रिएट किया उसको बार बार बाहर फेंकने की कोशिश करेगा, यू विल गेट मोर थर्स्ट एंड फ्रीक्वेंट यूरिनेशन। ये बॉडी कर रहा है कि नहीं कर रहा? द फर्स्ट सिम्टम ऑफ डायबिटीज, व्हाई इट इज हैपनिंग नाउ। जो वो ग्लूकोज दैट यू मेजर इन योर ब्लड इज अनयूटिल और नॉट यूटिलाइजेबल, अच्छा नहीं है, नॉट अकॉर्डिंग टू वॉट योर बॉडी डिमांड्स और वॉन्ट्स, तो इट विल थ्रो इट आउट। अब जरा ध्यान से सुनिए मैं क्या बात करूं, केवल यहां तक ही नहीं रुकता, बिकॉज एवरीथिंग इज कनेक्टेड टू कनेक्टेड इन योर बॉडी, एवरी एक्टिविटी एंड एवरी एलिमेंट इज कनेक्ट, हर चीज आपके शरीर में एक दूसरे के साथ में कनेक्टेड है। तो जब ये चीज होगी तो आपके बॉडी में वीकनेस आएगा ना, बॉडी विल फील वीक, स्ट्रेंथ कम हो जाएगा, देह शक्ति, देह की शक्ति कम हो जाएगी, देह बल कम हो जाएगा। ये जो कन्वर्जन होता है किसकी वजह से होता है? अग्नि बल, जठराग्नि नाम सुना आपने? तो आयुर्वेद में इफ यू गो व्हाट विल दे से, आपकी जठराग्नि कमजोर हो गई है। सो डायबिटीज में जठराग्नि और अग्नि बल कमजोर, बट देह बल, शरीर की शक्ति भी कमजोर हो जाती है। धातु बल यानी ऑर्गन डैमेज होना शुरू होता है ना, किडनी खराब होगी, हार्ट खराब होगा, न्यूरोपैथी, रेटिनोपैथी, लिवर इश्यूज, स्किन इश्यूज, हार्मोनल इश्यूज, सब एक साथ सब आना शुरू होता, धातु बल गड़बड़ होगी। मनोबल, कॉन्फिडेंस लूज हो जाता है ना, मेंटल स्ट्रेंथ कम हो जाती है ना, आप हर चीज में रिएक्ट करने लग जाते हैं ना, यू कैन कंट्रोल योर माइंड, होता है ना, सब एक दूसरे से कनेक्टेड। तो आप मुझे एक चीज बताइए, वी आर जस्ट लुकिंग एट ग्लूकोज, हम तो ग्लूकोज की तरफ में देख रहे हैं ना, सडनली समबडी कैन चेक योर ब्लड टू मेजर ग्लूकोज लेवल, ग्लूकोज लेवल को हमने मेजर किया एंड वी थॉट दिस इज डायबिटीज, ये आपको प्रॉब्लम क्यों हो रहा है, बिकॉज ब्लड हैज मोर ग्लूकोज इन इट, सो लेट्स लो डाउन द ग्लूकोज, ग्लूकोज को थोड़ा कम कर देते हैं, है ना, यही है ना। और भी थोड़ा सोचिए, अगर आपका ग्लूकोज मेटाबॉलिज्म वीक होता है, आपका ग्लूकोज चेंज हो रहा है, क्या प्रोटीन नहीं चेंज हो रहा आपकी बॉडी में? क्या लोग वीक नहीं हो रहे इन टर्म्स ऑफ लॉस ऑफ मसल्स? क्या पतले नहीं हो जाते लॉन्ग टर्म डायबिटीज? फैट नहीं बढ़ता इनिशियल स्टेजेस में कई लोगों का? तो प्रोटीन का भी तो डिविएशन हो रहा, केवल ग्लूकोज का ही नहीं हो रहा। एंड मेनी ऑफ यू माइट बी टेकिंग मल्टी विटामिन ऑल्सो, B12 इसका सप्लीमेंट और बी कॉम्प्लेक्स वॉट नॉट, तो विटामिन भी तो कम हो रहे हैं आपके शरीर में, बट हमको जो मालूम है वो करते हैं। सो वी चेक ग्लूकोज बिकॉज वी कैन चेक ग्लूकोज एंड वी थिंक बाय लोअरिंग द ग्लूकोज देर विल बी सम काइंड ऑफ सोल्यूशन, उससे कोई सोल्यूशन मिल जाएगा। तो अब हम अपने शरीर के साथ में क्या करते हैं, आपको ब्लड में ग्लूकोज नहीं चाहिए, फैशन क्या है, ब्लड में ग्लूकोज कम होना चाहिए, फैशन है, क्योंकि कम होके 100 साल में एक भी डायबिटिक पर्सन ठीक हुआ है क्या? गिव मी वन एग्जांपल, इन द लास्ट 100 इयर्स ग्लूकोज कम करके डायबिटीज ठीक हो गई, गिव मी वन एग्जांपल, 100 साल का विंडो दे रहा हूं मैं आपको, ब्लड में ग्लूकोज कम करके किसकी डायबिटीज ठीक हुई है, और डायबिटीज दुनिया में कम हो रही है ज्यादा हो रही है? आप लोग सब समझदार लोग हैं, आप लोग ये सब चीजें आपको देखना चाहिए। तो पहले ही बात सोचते हैं कि ग्लूकोज जो आपके बॉडी में ब्लड में है उसको खाता कौन है आपके शरीर में, यूज कौन करता, देयर इज इंसुलिन ऑल्सो, इंसुलिन भी दे देते हैं क्योंकि ग्लूकोज ब्लड में कम करना है, सी आखिरकार आपको ब्लड में ग्लूकोज कम करना है ना, सो ग्लूकोज खाता कौन है, यूज कौन करता आपके शरीर में? एक ऑर्गेनल है आपके सेल्स में, एक ऑर्गेनल है, इसे कहते हैं माइटोकॉन्ड्रिया। अब माइटोकॉन्ड्रिया अलग अलग डेंसिटी में होते हैं हर एक टिश्यू में, हर एक जगह। योर हार्ट मसल्स हैज मोर माइटोकॉन्ड्रिया डेंसिटी, योर मसल्स हैज सेकेंड लेवल देन अदर लेवल्स, अलग अलग वेरी करता है माइटोकॉन्ड्रिया डेंसिटी। यानी ग्लूकोज आपके शरीर में
अलग-अलग जगह अलग-अलग डेंसिटी में होना चाहिए, मगर आपके पास में चेक करने का एक ही तरीका है, ब्लड में चेक करो, ब्लड में चेक करो, हार्ट में तो नहीं चेक कर सकते, यू कैन चेक इट इन योर किडनी लिवर, यू चेक इन योर ब्लड। उस पर भी एक बात बताता हूं, लेफ्ट हैंड राइट हैंड, लेफ्ट लेग राइट लेग से ब्लड सैंपल्स लो, चेक करो, सबका अलग ग्लूकोज लेवल है। फॉरगेट अबाउट दैट, एवरी ऑर्गन नीड्स डिफरेंट अमाउंट ऑफ ग्लूकोज। तो कौन सा ग्लूकोज आप ठीक कर रहे हो, ब्लड से कम करके आप कहां पुश कर रहे हो, दीज आर डिस्प्लेसमेंट मेथड। आप ब्लड से हटाया, टिश्यू में डाल दिया, हार्ट में डाल दिया, लिवर में डाल दिया, जिसको ज्यादा ग्लूकोज की जरूरत नहीं है वहां डाल दिया, ऑर्गन डैमेज होगा, न्यूरोपैथी हो गई, रेटिनोपैथी, आप किडनी डैमेज, हार्ट डैमेज। तो आपका ग्लूकोज का एक मैप है, ग्लूकोज डेंसिटी मैप ऑफ योर बॉडी, वो हर एक का अलग अलग ही होगा, एवरीबॉडी विल हैव दैट डिफरेंट मैप। नाउ बाय टेकिंग इन सम इनहिबिटर, एगनिस्ट और एंटागनिस्ट, you are disturbing the glucose density map of your body. अब एक खतरनाक बात बता रहा हूं, you must understand it, आपको समझना ही है इसको। You know cancer? What? How the cancer is diagnosed? Cancer होता है ना, कैसे diagnosis होता है cancer का? They check the glucose density. ऐसी मान्यता है कि कैंसर का सेल ज्यादा ग्लूकोज खाएगा, तो जहां पे ज्यादा ग्लूकोज दिखेगा वो बोलेंगे ये जगह कैंसर। कैंसर का कोई टेस्ट नहीं होता, ग्लूकोज डेंसिटी का टेस्ट होता। अब आप अपना ग्लूकोज डेंसिटी मैप चेंज कर रहे हैं, खराब कर रहे हैं, आगे बोलूं मैं, कैंसर का टेस्ट करेंगे ना कुछ समय बाद में तो सब पॉजिटिव होने ही वाले हैं, वो कैंसर नहीं होगा, ग्लूकोज डेंसिटी वेरी कर जाएगी और इसी को कैंसर माना जाएगा। सेकेंड पार्ट, दूसरा पार्ट, यू आर नॉट ओनली चेंजिंग द ग्लूकोज डेंसिटी मैप ऑफ योर बॉडी, द प्रोटीन डेंसिटी मैप इज ऑल्सो चेंजिंग अलॉन्ग विद इट। प्रोटीन डेंसिटी मैप भी आपके शरीर का उसके साथ बदल रहा है, तो एक्चुअली प्रोटीन डेंसिटी अगर चेंज होगा दैट इज कॉल्ड एज कैंसर, क्योंकि टिश्यूज का ग्रोथ कहीं पे कम कहीं ज्यादा बढ़ जाएगा। तो क्या ये करना चाहिए? सो अगर आप ग्लूकोज डेंसिटी मैप अपने शरीर का, प्रोटीन डेंसिटी मैप जबरदस्ती चेंज करेंगे, अगर जबरदस्ती चेंज करेंगे फिर गड़बड़ है। ध्यान से सुनिए, मैं एक बात आपको और समझा रहा हूं, यू मस्ट अंडरस्टैंड दैट, व्हेन यू गो फ्रॉम अ लोअर ऑल्टीट्यूड एरिया टू हायर ऑल्टीट्यूड एरिया, जमीन से अगर पहाड़ के ऊपर जाएंगे, बहुत ऊपर चले गए, व्हाट विल हैपन, यू विल हैव टू एक्लिमेटाइज, आपको उस सिचुएशन के हिसाब से ढलना पड़ेगा ना, शरीर कुछ समय ले लेगा, हाँ या ना, लेगा ना, उस समय आपके वाइटल्स चेंज हो जाते हैं, योर नंबर्स चेंज, व्हेन यू गो फ्रॉम अ लोअर रीजन टू हायर रीजन एवरी नंबर चेंज, बट इट सेटल्स डाउन बिकॉज बॉडी इज एबल टू अडाप्ट, शरीर एक्लिमटाइज कर देता है, अनुकूलन कर लेता है अपना। So when your vitals change naturally, your body adapts. आपका शरीर adapt करता है। 100 साल पहले जो ecosystem में environment था, क्या आज वही है? Are we living in the same environment which was 100 years back? So जो आपके numbers change हुए, is it adaptation or not? But you don't want to let the body adapt.
Because if you allow the body to adapt and help in adaptation, in some time your diabetes will be gone. But because you are forcing change in the vital, आप फोर्स कर रहे हो ना, आप फोर्स कर रहे हो ना नंबर्स चेंज करने के लिए अपने शरीर को, कुछ फोर्स कर रहे हो ना केमिकल खाके, सो नेचुरल चेंज इन द डेंसिटी, इन द नंबर, डेंसिटी मैप और नंबर इज कॉल्ड एज अडेप्टेशन. फोर्स चेंज ऑफ नंबर्स इन योर बॉडी इज कॉल्ड एज सुइसाइड. तो आपको एक गोली से दूसरी गोली पे आना पड़ेगा, तीसरी गोली पे आना पड़ेगा, चौथी गोली पे आना पड़ेगा, पांचवी गोली पे आना पड़ेगा, मल्टीपल प्रॉब्लम्स में आना पड़ेगा, हाँ या ना? ऐसा आपके एक्सपीरियंस में है कि नहीं है? बिकॉज यू आर डूइंग इट, आप तो वही कर रहे. सो डेंसिटी मैप ऑफ ग्लूकोज, प्रोटीन, विटामिन, मिनरल, आप कुछ भी डाल दीजिए, व्हेन इट यू फोर्स इट चेंज, आप उसको जबरदस्ती चेंज करते हैं, तो व्हाट विल हैपन? ऑर्गन डैमेज. न्यूरोपैथी, हार्ट इश्यू, एवरीबडी विल गेट इनटू हार्ट इश्यू, क्योंकि हार्ट आपका मेटाबॉलिक रिदम को रेगुलेट करता है. कार्डियोपल्मोनरी फंक्शन रेगुलेट योर मेटा, यही जो मैंने आपको डेफिनेशन दिया ना, यही मेटाबॉलिज्म का एक डेफिनेशन. मैंने आपको डेफिनेशन दिया समरंजक क्लेदन विकार, मेटाबॉलिज्म का पहला डेफिनेशन. आई कैन गिव यू फाइव मोर, मगर डेफिनेशन से तो ठीक नहीं होगा, वो तो आप गूगल में पता नहीं कितने डेफिनेशन पढ़ रहे हैं. ऑर्गन डैमेज, न्यूरोपैथी, रेटिनोपैथी, नेफ्रोपैथी, किडनी खराब हो रहा है, कितने डायलिसिस के केसेस बढ़ रहे हैं दुनिया में, डायलिसिस सेंटर कितने बढ़ रहे हैं. प्रोटीन प्रेशर इकोसिस्टम, प्रोटीन डेंसिटी इकोसिस्टम बदल गया. सो जब भी आपका मेटाबॉलिज्म डाउन जाएगा, आपका इम्यून रिस्पॉन्स बढ़ता है. व्हेन यू ईट फूड योर मेटाबॉलिज्म गोज अप, व्हेन यू ईट रिस्क योर मेटाबॉलिज्म गोज डाउन, इम्यूनिटी गोज अप. और बार बार रिस्क लेंगे तो इम्यूनिटी बार बार उठेगा. दिस इज कॉल्ड एज ऑटो इम्यून डिसऑर्डर, ऑटो इम्यून सिंड्रोम. कैंसर की बात हमने कर ही दी है, टॉलरेंस रिस्पॉन्स आपके शरीर का खराब हो जाएगा, बिकॉज योर बॉडी कैन टॉलरेट थिंग्स, बट वी हैव बाय इनहिबिटर, ब्लॉकर, एगोनिस्ट, एंटेगनिस्ट, हमने उसका रिस्पॉन्स खराब कर दिया, टॉलरेंस रिस्पॉन्स. तो क्या खराब हो रहा है? हिस्टामिन रिस्पॉन्स खराब हो गया. कितने लोगों को इंटॉलरेंस है ग्लूकोज का, कितने लोगों को प्रोटीन का इंटॉलरेंस है, दैट इज कॉल्ड एज थायरॉइड, प्रोटीन इंटॉलरेंस थायरॉइड. ग्लूटन इंटॉलरेंस, ग्लूटन नहीं खा पाते, पाचन नहीं हो रहा, हिस्टामिन का टॉलरेंस खराब हो गया, इंसुलिन का टॉलरेंस खराब हो गया, यही बोल रहे हैं ना आजकल, इंसुलिन इंटॉलरेंस. तो टॉलरेंस रिस्पॉन्स खराब हो गया. दोबारा से बोल रहा हूं, इफ यू चेंज द ग्लूकोज एंड प्रोटीन डेंसिटी मैप ऑफ योर बॉडी फोर्सफुली, दैट इज डिस्ट्रॉइंग द बॉडी. इफ इट हैपन्स नेचुरली, इट्स एन अडेप्टेशन. तो अगर आपके नंबर कुछ भी बोले, अगर सिम्टम नहीं है आपको, तो बॉडी आराम से अडेप्ट कर रही है, उसको करने दीजिए. अगर नहीं करेंगे तो जिंदगी भर प्रॉब्लम रहेगी, यू विल बी डायबिटिक फॉर लाइफ, नॉट ओनली डायबिटिक, देन वॉट ऑल, एवरीथिंग विल एग्रवेट, एक्यूमुलेट, मल्टीपल प्रॉब्लम. नाउ क्या करना चाहिए? अभी कुछ एक्सपेरिमेंट भी करेंगे हम, ठीक है ना? अभी क्या करना चाहिए? तो तीन चीजें करनी चाहिए. यू हैव टू एक्चुअली मैनेज द प्रेशर ग्रेडियंट इनसाइड द बॉडी, उसको ठीक करना, बिकॉज इन दैट प्रेशर ग्रेडियंट योर ऑर्गन फंक्शन, ब्लड फ्लो, हॉर्मोन फ्लो, लिम्फैटिक फ्लो, दे ऑल हैपन्स उसी प्रेशर ग्रेडियंट में होता है, वो प्रेशर ग्रेडियंट खराब होगा. द सेकेंड इज टेम्परेचर ग्रेडियंट, वो ठीक करना पड़ेगा. द थर्ड इज टॉलरेंस ऑफ द बॉडी को ठीक करना पड़ेगा. तीन चीज बताया, प्रेशर ग्रेडियंट, टेम्परेचर ग्रेडियंट, टॉलरेंस. अब इसके ऊपर एक्सपेरिमेंट करते हैं, लेट्स सी हाउ वी कैन गो अबाउट डूइंग इट, हाउ यू कैन करेक्ट योर होल
प्रेशर इकोसिस्टम, कुंभक इकोसिस्टम ऑफ योर बॉडी, टेम्परेचर इकोसिस्टम ऑफ योर बॉडी। तो इसको तीनों को मिला के हम कहते हैं कुंभक, प्रेशर टेम्परेचर टॉलरेंस तीनों को मिला के हम कहते हैं। जब तीनों सही होते हैं, ये तीनों का कोर रीजन बिकॉज ऑफ विच द थ्री कैन बी एडजस्टेड इज कॉल्ड एज कुंभक। तो हम देखते हैं, थोड़ा एक्सपेरिमेंट करेंगे तो हमको समझ में आए, राइट। यू आर डूइंग कुंभक थ्रू आउट योर लाइफ, विदाउट कुंभक नो एक्शन कैन हैपन इन द बॉडी, आउटसाइड ऑफ द बॉडी, इन नेचर और इन द यूनिवर्स। जरा इसको समझते हैं, लेट्स सी। एक प्रॉब्लम जो सभी को आ रहा होगा ना, जोर लगाने की क्षमता कम होगी, मेकिंग एफर्ट हैज बिकम डिफिकल्ट, यस और नो? एफर्ट लगाना बड़ा मुश्किल हो गया है, चाहे वो फिजिकल एफर्ट हो चाहे मेंटल एफर्ट, एफर्ट जोर लगाना मुश्किल हो। एंड दिस यू कैन सी अक्रॉस ऑल द डिजीज, मल्टीपल डिजीज। एफर्ट कैसे लगाते हैं जरा देखें, लेट्स चेक। थोड़ा एक्सपेरिमेंट करेंगे ना, पढ़ाई तो आपको करवाई नहीं इस बात की, बट आप जी रहे हैं इसको। यू आर मोर इंटेलिजेंट देन वॉट यू थिंक यू आर। आप जो सोचते हैं ना, जितने समझदार हैं उससे ज्यादा समझदार हैं। द ओनली प्रॉब्लम इज यू आर नॉट लुकिंग इन द राइट वे। तो उंगलियों को फंसाएंगे और खींचने की कोशिश करें। आई एम गिविंग यू एग्जाम्पल्स ऑफ कुंभक दैट यू आर डूइंग एवरी डे एंड यू हैव बीन डूइंग थ्रू ऑफ योर लाइफ, अपने जीवन में हर समय कर रहे हैं। उंगलियों को फंसाएं और जोर लगा के खींचना है, एफर्ट लगाना, पूरा पूरी जान लगाइए। देखिए बैठना नहीं है, डू दिस एक्सपेरिमेंट, उंगलियों को फंसाइए और खींचिए। हाउ यू आर मेकिंग दिस एफर्ट, इस एफर्ट को कैसे लगा रहे हैं। बहुत चीजें दिमाग में आ रही है, लॉट ऑफ थिंग्स विल बी कमिंग टू योर माइंड, मगर सही जगह नहीं देख रहे। मसल्स, नर्वस सिस्टम, माइंड, कॉन्फिडेंस और पता नहीं क्या क्या सोच रहा। लेट्स डू इट अगेन एंड वेर एवर आई एम इंडिकेटिंग लुक देयर, जहां मैं बोल रहा हूं वहां देखना है। दोबारा से फंसाएंगे उंगलियों को, क्लास्प योर फिंगर्स एंड पुल एज हार्ड एज पॉसिबल। सी यू होल्ड योर ब्रेथ टू मेक एफर्ट, आप सांस रोकते हैं जोर लगाने के लिए। हाँ या ना, पुश करके देखें, लेट्स पुश, धक्का देंगे, धक्का देंगे, पुश हार्ड, पूरी जान लगाइए। सी यू होल्ड योर ब्रेथ टू मेक एफर्ट। वेट कैसे उठाते हैं, हाउ डू यू लिफ्ट वेट, यू होल्ड योर ब्रेथ एंड लिफ्ट वेट। वॉकिंग, जॉगिंग, योगा, जुम्बा, एरोबिक्स, क्लाइंबिंग स्टेयरकेसेस, डांसिंग, सिंगिंग, यू होल्ड योर ब्रेथ इन वेरिएबल प्रोपोर्शन टू डू दैट एक्शन। उस एक्शन को करने के लिए अलग अलग अनुपात में आपको सांस रोकना ही पड़ता है। डर जाते हैं तो क्या होता है, व्हेन यू बिकम अफ्रेड आपकी सांस रुक जाती है। अपने को बचाने की कोशिश, समबडी इज हिटिंग यू, अपने को बचाने की कोशिश, वांट टू प्रोटेक्ट योर सेल्फ, व्हाट डू यू डू, यू टेंस योर बॉडी, होल्ड योर ब्रेथ, टेंस। ऊपर कूदते हैं तो कैसे, सांस रोक के, ऊपर से नीचे गिरते तो सांस रुक जाती है। हाउ डू यू क्रिएट बैलेंस, बैलेंस कैसे बनाते हैं। इफ यू कैन स्टैंड ऑन वन लेग, पांव पे खड़े हो जाएंगे, बैलेंस कैसे बनाने की कोशिश है, यू होल्ड योर ब्रेथ। इफ यू स्टैंड अप विद बोथ द फीट ऑन द ग्राउंड एंड समबडी पुशेस यू, कोई आपको धक्का देता है गिराने के लिए, अपने आप को बचाते कैसे, बैलेंस कैसे बनाते हैं, यू होल्ड योर ब्रेथ एंड ट्राई टू स्टे फर्म। आप सांस रोक के उसी जगह पे अड़े रहने की कोशिश करते हैं। किसी जगह पे फोकस कैसे, हाउ डू यू फोकस। If you focus on a point in front of you, you will see your breath will slow down and become, it will get held. रुक जाएगी सांस। याद करने के लिए क्या करते हैं, when you try to remember something, you slow down your breath, you hold your breath and try to remember. उल्टी क्या होगा, have you puked, vomiting किया, उसके पहले सांस रुकती है, कभी ध्यान दिया, छींक मारा है आपने, हैव यू स्नीज्ड, सांस रुकती है। अलग अलग काम करने के लिए, अलग अलग बीमारियों में योर ब्रेथ चेंजेस इट्स पैटर्न,
In fact, the holding capacity of your breath actually changes. बाहर काम करने के लिए डू कुंभक, दिस इज कुंभक, द वे यू फंक्शन, आपका शरीर जिस तरीके से काम करता है वो कुंभक है. क्या आप सुबह से शाम तक ये काम नहीं कर रहे? बट ये कैपेसिटी आपकी कम हो गई ना. जस्ट रिमेंबर योर ग्रैंडफादर, दादा दादी याद कीजिए, शरीर को जैसे इस्तेमाल करते थे वो, द स्ट्रेंथ ऑफ देयर बॉडी एंड द स्ट्रेंथ ऑफ योर बॉडी, देयर इज अ वास्ट डिफरेंस, इजंट इट? लाइफस्टाइल चेंज कर दिया, मगर हमने ये एफर्ट मेकिंग से बैलेंस करना चाहिए, तो बैलेंस नहीं किया ना हम पूरी लाइफ में. अपने अंदर प्रेशर कैसे क्रिएट करेंगे आप? सांस को रोक ही करेंगे ना. अगर आपका विसरल फैट है, वन ऑफ द रीजन ऑफ डायबिटीज इज विसरल फैट, तो बाहर के फैट को, जिसे कहते हैं एडिपोज फैट, इफ यू डू सम काइंड ऑफ अ रेजिस्टेंट एक्सरसाइज, दैट विल मेल्ट अ लिटिल. विसरल फैट के लिए तो एक्सरसाइज काम नहीं करेगा. इवन थिन पीपल हैव मोर विसरल फैट एंड दे कैन बी मोर इनटॉलरेंस टू इंसुलिन, ग्लूकोज एंड वॉट नॉट. अंदर प्रेशर करेंगे, है ना, छन्नी में मलाई जम गई, चाय नहीं छन रही आपकी, क्या करेंगे? प्रेशर डालोगे ना, चम्मच से ऐसे प्रेशर डालते हो. अपने शरीर के अंदर प्रेशर डालेंगे तो चीजें मूव करने लग जाएंगे. ये कुंभक है, इसके बगैर आप काम नहीं कर सकते. इफ यू होल्ड योर ब्रेथ फॉर सर्टेन अमाउंट ऑफ टाइम एंड कीप डूइंग इट अकॉर्डिंग टू योर कैपेसिटी, यू विल सी, यू विल स्टार्ट स्वेटिंग, पसीना आ जाएगा बैठे बैठे, बिकॉज प्रेशर इंक्रीजेस द टेम्परेचर ऑल्सो और रेगुलेट्स द टेम्परेचर ऑल्सो. हाँ या ना? प्रेशर इज द वात फैक्टर, टेम्परेचर इज द पित्त फैक्टर. प्रेशर से टेम्परेचर, वात से, प्रेशर से ही वात कंट्रोल होता है, प्रेशर से ही पित्त कंट्रोल होता है. वात एंड पित्त टुगेदर क्रिएट्स द टॉलरेंस और कफ को यूटिलाइज करता है आपके. सो कुंभक इज दैट ब्रह्मास्त्र थ्रू विच यू कैन कंट्रोल वात पित्त कफ और द डायनेमिक एबिलिटी ऑफ योर बॉडी एंड माइंड. नाउ जैसे मैंने बताया कि आपका प्रेशर ग्रेडियंट और ग्लूकोज डेंसिटी मैप सबका अलग अलग होगा ना, सबका ब्लड अलग अलग है ना, सबका जेनेटिक्स अलग अलग है ना, सो इट वेरीज फ्रॉम पर्सन टू पर्सन. सो वी मैप योर प्रेशर ग्रेडियंट, हम आपका प्रेशर ग्रेडियंट मैप करते हैं इंडिविजुअल का, दैट इज कॉल्ड एज प्राण शक्ति डायग्नोसिस. हर एक का प्रेशर ग्रेडियंट को हम मैप करते हैं बाय प्राण शक्ति डायग्नोसिस, वन ऑफ इट्स काइंड इन द वर्ल्ड. दुनिया में अपने तरीके का इकलौता डायग्नोसिस जो एग्जैक्टली हमें बताता है कि आपके शरीर की, इन योर बॉडी व्हाट इज द मैप, हाउ इट हैज चेंज्ड, कैसे बदल गया. यू डू अ लिटिल एक्सपेरिमेंट विथ योर इमोशन, योर ब्रेथ, पुट डाउन द नंबर, नंबर डालो हमको भेजो, तो हम उसको एनालाइज करके बताते हैं आपका जो मैप है उसमें कैसे बदलाव आया. प्रोटीन मैप, ग्लूकोज डेंसिटी मैप, प्रेशर मैप का क्या चेंज आ गया. एंड देन वी गिव यू डिफरेंट डिफरेंट फॉर्मूले और नंबर टू करेक्ट दैट मैप, डिविएटेड मैप. ये कस्टमाइजेशन वाला हिसाब है, हर एक का अलग अलग होता है ना, तो हर एक को सेम ट्रीटमेंट नहीं दे सकते, उससे आज तक कोई ठीक नहीं हुआ. इनफैक्ट बीमार हुए और ज्यादा, इतना कि वो हमारे जेनेटिक बीमारी में चल गए. देखो अभी तक भी देखेंगे तो इफ दिस इज द फर्स्ट जनरेशन, इट इज नॉट स्टिल जेनेटिक, बट वी कैन मेक इट जेनेटिक. अगर इसको ठीक नहीं करेंगे तो जेनेटिक हो जाएगा. कुंभक इज ऑल्सो एपिजेनेटिक ट्रिगर ऑफ योर बॉडी विच चेंजेस द जेनेटिक्स ऑफ योर बॉडी. कुंभक ही एफर्ट मेकिंग मैकेनिज्म है जिससे आपका जेनेटिक बनता है या चेंज होता है. तो ये तो करना ही चाहिए, कंपलसरी होना चाहिए, बिकॉज इट विल ऑल्सो रिड्यूस द रिस्क ऑफ योर लाइफ. आगे चल के आपके रिस्क कम करेगा. टॉलरेट कैसे कहते हैं, एक और चीज है टॉलरेट, टॉलरेंस उसको भी समझ लेते हैं. इफ यू लिफ्ट 10 kg वेट, हाउ डू यू टॉलरेट दैट 10 kg वेट? बाय होल्डिंग योर ब्रेथ, इज इट? इफ यू हैव टू लिफ्ट 20 kg, तो
आपकी क्या कैपेसिटी बढ़नी चाहिए, बढ़ानी होगी या आपको कुंभक कैपेसिटी या ब्रेथ होल्डिंग कैपेसिटी बढ़ानी होगी ना, क्या उसको प्रैक्टिस कर रहे हैं टॉलरेंस बढ़ाने के लिए? वी हैव चेंज द एनवायरमेंट, वी हैव चेंज द फूड, हाइब्रिड इनऑर्गेनिक प्रोसेस जेनेटिकली मॉडिफाइड, वी आर बॉम्बार्डिंग आर सेल्फ विथ टॉर्चरिंग एंड बॉम्बार्डिंग आर सेल्फ विथ केमिकल्स, तो आपको तो टॉलरेंस बढ़ाना तो कंपलसरी होना चाहिए ना, इमरजेंसी में रिक्वायर्ड है ना, यू माइट क्रैश एट एनी टाइम, बट इफ योर टॉलरेंस इज गुड वॉट एवर हैपन्स, हार्ट अटैक होगा नहीं होगा, कोलैप्स नहीं करेंगे, बॉडी विल बी एबल टू रिवर्स थिंग्स बिकॉज इट हैज दैट स्ट्रेंथ टू रिवर्स थिंग्स, वो झेलेगा भी और रिवर्स करने की भी कोशिश करेगा पूरे जोर लगा के, ये तो अर्जेंट बेसिस पे करना चाहिए ना। आपकी लाइफ जैसे ही कुंभक शुरू करेंगे एकदम से एनर्जी शुरू हो जाएगी, यू आर फीलिंग वीक, यू विल स्टार्ट फीलिंग एक्टिव, क्या नहीं चाहिए एक्टिविटी? योर सेंसिटिविटी टू लाइफ विल इंक्रीज मोर, योर केपेबिलिटी द हार्ट केपेबिलिटी, लंग केपेबिलिटी, लिवर केपेबिलिटी, किडनी केपेबिलिटी, उसकी केपेबिलिटी बढ़ेगी, झेलने की क्षमता बढ़ेगी, फंक्शन बढ़ेगा, तो ये क्या नहीं करना चाहिए? ये तो 100% कंपलसरी होना चाहिए। लेकिन ये बिल्कुल ही नई नई चीज है, यहां पे किसी ने देखा नहीं, सो वॉट वी आर टीचिंग यू सॉर्ट ऑफ, आपको सब समझा रहे हैं शुरुआत से आखिर तक, ये करना चाहिए, वॉट एवर ट्रीटमेंट यू आर टेकिंग, फर्स्ट स्टार्ट डूइंग दिस, इंक्रीज द केपेबिलिटी ऑफ योर बॉडी टू रिवर्स द डिजीज, रीजनरेशन की केपेबिलिटी, इम्यूनिटी की केपेबिलिटी, डाइजेशन की केपेबिलिटी, मेटाबॉलिज्म की केपेबिलिटी, ये बढ़ाइए, कुंभक भी बढ़ा सकता है। भोजन खा के मैराथन नहीं दौड़ सकते, आपके बॉडी की शक्ति कोई चीज नहीं बढ़ा सकती, नो मेडिसिन, नो फूड, नॉट इवन नेचुरल मेडिसिन, आयुर्वेदिक दवाइयां जड़ी बूटियां भी आपकी शक्ति नहीं बढ़ा सकती, वो आपका शरीर ही बढ़ा सकता है, और उसका तरीका है कुंभक से बढ़ाता है। जो प्रैक्टिस करते हैं स्पोर्ट्स पर्सन, वो बेसिकली कर क्या रहे हैं, अंदर से तो वो कुंभक ही कर रहे हैं ना, तो ये आपका शरीर बढ़ा सकता है, भोजन खाके तो उम्र बढ़ गई, इतना शक्ति बढ़ती तो सुपर ह्यूमन हो जाते ना, 50 साल तक खाना खाया है 50 साल में तो सुपरमैन हो जाते, सुपर वुमेन हो जाते, शक्ति तो कम ही हो गई। और भी तरीका जो अपनाया जा रहा है, आप डायूरेटिक इस्तेमाल करो, खूब यूरिनेशन करवा दो, कार्बोहाइड्रेट खाओ ही मत, यू विल क्रैश, योर हार्ट विल कोलैप्स, योर लाइफ विल कोलैप्स, आपकी लाइफ की क्वालिटी खत्म हो जाएगी। तो अपने शरीर की शक्ति बढ़ाएं, कुंभक करें अपने हिसाब से करें, वॉट एवर, बिकॉज वी विल डायग्नोज यू, और यही रिस्क को कम करने का एकमात्र तरीका आपकी लाइफ में, और कोई तरीका है नहीं। राइट आउट अपने सेंसेस और अपनी बुद्धिमत्ता से सोचें, और तब आपको पता चलेगा, यस हम तो बॉडी को एम्पावर कर ही नहीं रहे, बाहर से कुछ करने की छेड़खानी करने की कोशिश कर रहे, सो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम दैट यू डू कुंभक, सभी कुंभक करें, अपनी लाइफ को इंप्रूव करें, आने वाली जनरेशन को सुधारें, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, रिवर्स योर डिजीज, नॉट ओनली वन डिजीज बट मल्टीपल डिजीज विच हैज हैपेंड फ्रॉम द रूट, फ्रॉम वॉट एवर यू हैव स्टार्टेड विद, will all start reversing your life, the quality of your life will improve, आपकी life जो है बिल्कुल ही transform हो सकती है, सही दिशा में देखेंगे, सही काम करेंगे, सही result आएगा। तो फिर थोड़ा program के बारे में आपको बता देते हैं, पाल स्टॉक है, the team will take you forward। And a person with two stents or angioplasty fitted into their system do kumbhak? Yes, they must do kumbhak. Can a person with high BP do kumbhak? Yes, we have a separate program for blood pressure. They must do kumbhak. Okay, so I am one example who has got out of diabetic medicine, BP medicine, and even heart medicines. So camera on karein. Ek question puchna tha. Aapne ek video dekha pichle 40 minute mein. Thank you for your patience. So kuch
नई चीज पता चली डायबिटीज के बारे में? यस और नो, गिव मी टेल मी इन द चैट बॉक्स. अ न्यू पर्सपेक्टिव ऑन डायबिटीज, वर यू एबल टू गेट इट? बिकॉज समबडी इज आस्किंग कि हाउ वी मेंटेन राइट ग्लूकोज लेवल इन द बॉडी बाय डूइंग कुंभक. नो, योर बॉडी इज मैजिक, लेट द बॉडी डिसाइड वॉट इट नीड्स. ओके, सो या ओके, हाउ टू ज्वाइन कुंभक कोर्स, वी विल टॉक अबाउट इट. इफ अ पर्सन इज हैविंग डायबिटीज एंड हाई बीपी, सो ये सारे जो क्वेश्चन हैं इसको हम थोड़ा सा आंसर करते हैं. बट उससे पहले, वुड यू बी इंटरेस्टेड इन नोइंग स्टोरीज ऑफ पीपल हु हैव ट्राइड कुंभक एंड बेनिफिटेड फ्रॉम इट? वुड यू बी इंटरेस्टेड इन नोइंग स्टोरीज ऑफ पीपल हु हैव अटेंडेड कुंभक थेरेपी प्रोग्राम्स? हाँ, वॉट इफ द बॉडी इज नॉट प्रोड्यूसिंग इनफ इंसुलिन एटसेट्रा? वी विल आंसर दीज क्वेश्चन अ लिटिल लेटर. हाँ, तो थोड़ा सा अभी अभी जरा हमें वेबिनार कंडक्ट करने देते हैं. मैंने बोला हम क्वेश्चन आंसर्स बाद में लेंगे. सो वुड यू बी, यस ओके, आई विल प्ले अ शॉर्ट फिल्म नाउ. लिसन टू दीज केयरफुली. हाँ, लिसन टू दीज केयरफुली, वॉट इम्प्रूवमेंट दीज पीपल आर टॉकिंग अबाउट, द काइंड ऑफ इम्प्रूवमेंट पीपल आर टॉकिंग अबाउट. ओके, जस्ट गिव मी अ मोमेंट प्लीज. My name is Dr. Gaurang Pabani. I am in the batch 97 of reversing diabetes. I am being an allopathic doctor. I know that allopathy has its own limitations. It is very good for diagnosis and the emergency treatment, especially trauma and the infections and other things. But for lifestyle related issues or the non-communicable diseases, the modern diseases like diabetes, high cholesterol, blood pressure, thyroid problems, or even the cancers. Initially, it were not seen that much before 50 years or 100 years. People were having good, healthy lifestyle and healthy life also. But nowadays, it is increasing. Everyone in the home is suffering from something or other. Came across this Kumbhak therapy via Facebook. I said, let us try. What is the harm? Let me tell you, in last 3 months, I'm feeling so much blessed and happy that I came across this. I had claustrophobia, means it is a fear of closed spaces. Means suppose I close my eye or I am in a narrow area, then I feel very restless and anxiety. I was very anxious. It was there since last 15 to 20 years, and there is no medicine for that. But this Kumbhak has helped like magic in that also. Let me inform you that it hardly takes half an hour in the morning and 15 minutes in the evening. This much only practice I am investing, and the result I am getting are magical. So, being a allopathic doctor, being an MD pediatrician, I suggest that all of you should at least give a try to this, and it is really worth contemplating. Okay, thank you very much, madam. Thank you, Swami ji. I'm so happy, and I'm suffering from sugar since last 10 years, but my life had changed. I'm not getting to eat. You don't have to eat this, you don't do this, you don't eat that. Those are the restrictions which I always used to hear. But after I have started Kumbha and after I am getting my sugar borderline and all in that way, my family members, my themselves tell me, especially my husband tells me, okay, come on, let's take a spoon and have a nice scoop of ice cream. So this is the thing I love the most, that at least I can live my life the way I want. It's not the part of eating only, but for everything, for staying joyfully, for the pain, for the tiredness which I used to get previously. All those things have just almost vanished. It's like I am a sweet 16 right now. Attending this Kumbha class, my energy level has increased, and I have attained discipline in eating everything. And one thing I want to tell, that washroom version which you taught us helped me a lot, madam.
Often I used to go for toilet. Everyone in my house, why you are going like this? They used to tell. But now it has come to the control, madam. I am happy to say. मेरा नाम समीर जोशी है. मैं पुणे का रहने वाला हूँ. कुंभक करने से पहले मेरे पैर में बहुत दर्द था और नमनेस बहुत था और मेरा नींद की बहुत चिंता थी. बहुत प्रॉब्लम थे नींद में. लेकिन कुंभक चालू होने के बाद एक महीने में मेरे का नींद में बहुत फर्क आया और नमनेस भी पैर का बहुत कम हो गया. और मेरा has given me the given me back the small joys of enjoying a meal together with my friends and family or even in solitude without wondering what the hell I should be eating or not eating. It's like Suraksha Kavach, which you do and then you go out for the battle, you eat. Symptoms of a diseased body, like I was having some discharge from the eyes which was not going away. I had a big toe on my left foot was swollen and I couldn't do anything about it. I had tendonitis in my ears and there was persistent pain in my left calf muscle. Now all these things are a thing of the past. I even feel that my eyesight has slightly improved. I get a good appetite and I enjoy my meal. I'm off medicines. I'm off insulin now. Okay, so how much duration? What is that? So how many of you are interested in making a story like this for yourself? अपने जीवन की ऐसी कहानी कितने लोग बनाना चाहते हैं? Give me a yes in the chat box. So we'll tell you about the course and I'll hand over the session now to my colleague Namrata. She's also a Kumbhak mentor and one of the teachers of the course. So over to you, Namrata. Please take over. She'll tell you about the course. Yeah. Okay. Namaskar, everyone. Thank you for joining in for this webinar. I'm Namrata and I'm a Kumbhak therapy mentor and a research analyst for Astika Kumbhak. I joined Astika as an employee after receiving the benefits from Kumbhak. And jaisa ki aap logon ne suna, itne logon ne abhi aapse kaha hai ki hamara tinnitus theek ho gaya and लाइफ की छोटी छोटी खुशियां उनको वापस मिल गई हैं. तो लेट्स सी ये कैसे कर रहे हैं लोग. सो वी आर हैविंग मेनी क्वेश्चंस इन द चैट बॉक्स. इट विल आंसर ऑल ऑफ देम. सो इफ यू कैन सी द स्क्रीन जस्ट लेट मी नो. Okay. Navneet ji, can you please share the screen? There's some issue in screen sharing with the PDF. The screen seems to hang. सागरचं काहीतरी बँकेचं आलंय खालती ते मी घेते स्मृतीकडे जाते. ओके ओके तुमचं झालं की फोन करा मला. हो हो प्लीज कीप युअरसेल्फ ऑन म्यूट. ओके सो आय होप यू कॅन सी द स्क्रीन.
So how are these kumbhak practices done? This can be done sitting on a flat surface or a chair. If you're unable to sit on the floor, you can always sit on a chair and do it. So that's not an issue. It involves using one's breath, hold, focus and sound. So it is not as such rocket science ki aapko bahut kuch karna hai. Theek hai? It is as simple as you can do it. Okay. So for actual diabetes reversal, what we need to do, hamein agar diabetes ko reverse karna hai, to hamein kya karna hai? We need to fix metabolism, strength. We need to produce good usable glucose, jo hamare shareer mein kaam aa sake glucose, waisa shareer ko hum majboor karenge kumbhak se, ki wo bad जो ग्लूकोज घूम रहा है शरीर में उसको अच्छे ग्लूकोज में वो कन्वर्ट कर सके. इम्प्रूव इंसुलिन प्रोडक्शन फॉर टाइप 1 एंड इम्प्रूव इंसुलिन अब्सॉर्प्शन फॉर टाइप 2. इट्स ओके इफ यू आर नॉट एबल टू सी मी, यू कैन सी द प्रेजेंटेशन. जस्ट लिसन टू माई व्हाटएवर आई एम प्रेजेंटिंग, जस्ट लिसन टू इट. सो इम्प्रूविंग डिटॉक्स टू रिमूव वेस्ट ग्लूकोज, स्टॉपिंग धातु विस्खलन, लॉस ऑफ टिश्यू एंड वेट. अगर आपका वेट लॉस हो रहा है, टिश्यू लॉस हो रहा है, तो वो उसको रोक देता है. अगर कोई बहुत पतले हो रहे हैं, हाँ, तो वो क्या करेंगे, अगर वो कुंभा करेंगे तो उनका वेट गेन चालू हो जाएगा. अगर बहुत ओबीज हैं, वेट है, तो वेट लॉस भी होता है. सो इट इज ऑल अबाउट ब्रिंगिंग द बैलेंस बैक टू लाइफ. सो इट विल स्ट्रेंथन योर वीक ऑर्गन्स एंड it will strengthen the functions of your organs which you have lost. It will regain strength of your nerves. So definitely your neuropathy, retinopathy, everything will improve. So finally, the balance between vata, kapha and pitta will happen, which will make you reverse the diabetic condition or whatever condition you are into. Okay. So this program is not another program to fix sugar levels alone. ठीक है, because sugar level कोई बीमारी नहीं है. बीमारी क्या है बता सकते हैं क्या? बीमारी क्या है आपको? बीमारी क्या है? डायबिटीज है, राइट? तो डायबिटीज किससे हम समझते हैं? लो एनर्जी, हंगर पैंग्स, फ्रीक्वेंट यूरिनेशन, ये सब आप लोग फेस करते होंगे, राइट? मेरे हिसाब से पुअर डाइजेशन, पुअर स्लीप, न्यूरोपैथी, रेटिनोपैथी, पुअर सेक्स लाइफ, वेट गेन, टिश्यू लॉस, अनकंट्रोल्ड इमोशंस, एक्शंस, पेशेंस लेवल नहीं है. तो ये सारी चीजें आपको कुंभक बराबर से आपको ठीक करके देगा. ओके, सो वील फोकस ऑन सिम्टम्स रादर देन शुगर लेवल्स अलोन. व्हाट इज द इम्पैक्ट ऑफ कुंभक थेरेपी? तो हमारे जितने पार्टिसिपेंट्स हैं, इतने सारे बैचेस हुए हैं, ओवर 10,000 पार्टिसिपेंट्स आते हैं. फ्रॉम देयर वी हैव कैप्चर्ड दिस डेटा. 78 to 80% they feel more energy throughout the day. 70% reduced hunger pangs. Hunger pangs होती है ना बार बार भूख लगना, वो 70% का कम हो गया. 66% decreased frequent urination. 80% better sleep. Sleep की quality, नींद अच्छी आती है. Diabetes में ऐसा होता है कि नींद नहीं आती है, insomnia हो जाता है लोगों को. 75% क्या है, डाइजेशन आपका अच्छा हो जाता है. डाइजेशन अच्छा है तो सब कुछ अच्छा है. 80% कॉन्स्टिपेशन रिलीफ हो गया है. कॉन्स्टिपेशन डिटॉक्स बराबर है तो फिर डाइजेशन इनडायरेक्टली आपका बढ़िया होगा. 89% बेटर कंट्रोल ओवर लिम्स, हाँ, जैसे एज हो गए या फिर एज नहीं भी हुआ है तो हाथ कांपना और हाथ पैर बराबर से काम नहीं करते हैं लोगों के, तो उसमें भी 89% इज अ सक्सेस रेट वी हैव. सो इंक्रीज्ड फोकस, बेटर कॉन्फिडेंस लेवल. आप अगर सही से बात कर सकते हो, सही से जी सकते हो, सही से खा सकते हो, तो कॉन्फिडेंस अपने आप बूस्ट होता है. 72% मोर एफिशिएंट एट वर्क, काम सही से कर पाएंगे, फोकस बढ़ जाएगा तो कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा. तो 67% रिडक्शन इन एंग्जाइटी, फियर, डिप्रेशन वगैरह सब कुछ आपका सही हो जाएगा. अगर आपको न्यूरोपैथी है, रेटिनोपैथी है, टिश्यू गेन, ये सब जो थोड़ा टाइम लगेगा, क्योंकि ये सब बहुत टाइम के बाद आपने आपके शरीर से ये सब आपके शरीर में ये सब आए प्रॉब्लम, तो इन सब में थोड़ा टाइम लगेगा, बट डेफिनेटली ठीक हो जाएगा. ओके, व्हाट मेक्स कुंभक थेरेपी डिफरेंट, यूनिक एंड इफेक्टिव?
हमारे इस कुंभक थेरेपी को डिफरेंट, अनोखा क्या बनाता है और इफेक्टिव क्या बनाता है? हम कैसे विश्वास करें? आप सभी आए होंगे, आपका क्वेश्चन होगा, मैकेनिज्म का कोई क्वेश्चन आया था, तो ये इफेक्टिव कैसे बन रहा है? प्राण शक्ति डायग्नोसिस जो स्वामी जी ने आप लोगों को बताया, ये एक अनोखा डायग्नोसिस फॉर्म है। प्रॉब्लम कहाँ है वो हम खोजते हैं। ये दुनिया का एक अनोखा नॉन मेडिकल डायग्नोसिस है फॉर रूट कॉज डिटर्मिनेशन, मूल कारण निर्धारण करने के लिए ये विश्व का एकमात्र गैर चिकित्सीय निदान है। हाँ, ये एक ऑनलाइन फॉर्म के माध्यम से हम आपको क्वेश्चंस कुछ देते हैं, कुछ ऑब्जर्वेशंस आपसे मांगते हैं आपके सिस्टम के बारे में, वहीं से हम डिटेक्ट करते हैं आपके रूट कॉज को, और ये हमें आइडेंटिफाई करने में मदद करता है कि आपका वीक ऑर्गन, वीक एस्पेक्ट बॉडी में क्या कम है, कौन सा एस्पेक्ट कमजोर हो गया जिससे आपको बीमारी हो रही। ओके, सो दिस वाज अबाउट प्राण शक्ति डायग्नोसिस। अभी हाउ इज कस्टमाइज्ड थेरेपी टॉट, ये कैसे सिखाते हैं हम आपको? ये हम 6 हफ्ते में आपको सिखाते हैं। हम बेसिक लेवल से शुरू करेंगे, वीक 1 एंड 2, पहले 2 हफ्ते हम आपको बेसिक प्रैक्टिसेस कराएंगे, फिर 3rd हफ्ते से 5वें हफ्ते तक आपको एडवांस्ड मॉड्यूल कराया जाएगा, 6ठे हफ्ते में हम कस्टमाइजेशन करेंगे, आप जो फॉर्म में आपने भरा होगा उसके हिसाब से आपको इंडिविजुअल प्रैक्टिस हम देंगे। ओके, क्या करना है आपको? बहुत कुछ नहीं करना, केवल 20 से 30 मिनट सुबह और 10 से 15 मिनट शाम को अपने आप को देना है, और मेरे हिसाब से ये कुछ ज्यादा नहीं है अपने लिए। अगर हम कमिटमेंट हमारे पास है, पेशेंस है, तो दवाई खाने से और उसके साइड इफेक्ट्स से बचने से तो बहुत ही अच्छा। ओके, अगर आपको मल्टीपल कंडीशंस है तो आप कैसे चूज करें कौन सा प्रोग्राम आपको करना है? अगर आपको डायबिटीज पहले हुई है और बीपी, थायराइड वगैरह बाद में हुई है, तो आप इस प्रोग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आपको पहले से बीपी, हार्ट कंडीशन, थायराइड या फिर और भी कोई बीमारी है, तो आप अपना नंबर यहाँ ड्रॉप करेंगे, टीम आपसे कनेक्ट कर लेगी और आपको बताएगी कि आपको कौन सा प्रोग्राम में जाना। ठीक है, ओके। हाँ, कोई पूछ रहा था ना कि फूड रेस्ट्रिक्शंस? नहीं, हम फूड रेस्ट्रिक्शंस नहीं देते, बल्कि आपके सिस्टम को इतना मजबूत कर देते हैं कि वो कुछ भी खा सके। अभी आपने हमारे पार्टिसिपेंट को बोला था ना आइसक्रीम खा रहे, तो ऐसा इसका मतलब ये नहीं कि आप आइसक्रीम खाना चालू कर दे, लेकिन हाँ, अपने सिस्टम को स्ट्रेंथन करेंगे तो कुछ भी खा सकते। और हम ना ही आपको कोई एक्स्ट्रा एक्सरसाइज करवाएंगे, ना ही आपको कोई गैजेट देंगे, महंगी वाली पैच लगाने को देंगे, ये सब कुछ नहीं देंगे। कोई शुगर लेवल का यहाँ हम आपको मैपिंग नहीं मांगेंगे, और कोई एक्स्ट्रा मेडिसिन भी नहीं देंगे। ये ऑनलाइन कोर्स है Type 1 और Type 2 डायबिटीज वालों के लिए। ओके, ये प्रोग्राम किसके लिए है? जैसा मैं बोल रही थी, ये Type 1 और Type 2 डायबिटीज लोगों के लिए है। ऑटो इम्यून डायबिटीज, इफ यू हैव ऑटो इम्यून डायबिटीज कॉल्ड LADA, देन दिस प्रोग्राम इज फॉर यू। इफ यू हैव डायबिटीज एंड associated problems like anxiety, depression, pains, frozen shoulders, skin, etc., then this program is for you. And if you have diabetes and developed BP later or kidney issues later, then this program is for you. Okay. So, without measuring sugar levels, how will come to know that it is decreased? By improving the symptoms. If you feel that you don't have any symptoms, you are not diabetic. I repeat, sugar level is not a disease. Diabetes is. Okay? Okay. So, must have, aapko kya chahiye? Ek email address aapka hona chahiye. Zoom app hona chahiye. Wi-Fi connection hona chahiye. Data connection sahi hona chahiye. Agar aapko is course mein aana hai, to ye thode requisites hai, jisko prerequisites hai, jisko aapko follow karna hai. Aapko samajh mein aana chahiye ki download aur install kaise karte hain apps. Aur agar aap kuch free treatment expect kar rahe hain, quick results expect kar rahe hain, aap mein utni patience nahi hai effort lagane ki, to ye program aapke liye nahi hai. Agar aap बिल्कुल भी फोन या टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करने आपको नहीं आता, तो ये
आपके लिए नहीं। अगर आपको थोड़ी थोड़ी छोटी छोटी चीजें आती है जूम इंस्टॉल करना, तो डेफिनेटली दिस प्रोग्राम इज फॉर यू। इस प्रोग्राम का फॉर्मेट क्या है कि हमारे पास ऑफलाइन मेथड्स कुछ नहीं है, हम सब कुछ ऑनलाइन सिखाते हैं आपको। और जैसा कि नवनीत जी बोलते हैं, एवरी सीट इज अ फ्रंट सीट इन ऑनलाइन, इफ यू आर अटेंडिंग ऑनलाइन क्लास, बिकॉज हर एक विंडो दिखता है हमें। ड्यूरेशन इस कोर्स का 3 मंथ्स है, जहां आपको 23 लर्निंग मेन लर्निंग सेशंस और प्रैक्टिस सेशंस मिलेंगे। ये हर रोज क्लासेस नहीं होती, बल्कि 3 महीने में क्लासेस डिवाइडेड होती हैं और शेड्यूल आपके साथ शेयर कर दिया जाता है पहले ही, जिससे कि आप प्रिपेयर्ड हो सके क्लास के लिए। ओके, आपको क्या क्या मिलता है, वॉट ऑल यू गेट इन दिस दीज 3 मंथ्स? हाँ, ये कोई ओनली ब्रेथ होल्ड मेथड्स नहीं है, हम आपको बहुत कुछ सिखाते हैं। सबसे पहला वर्ल्ड्स ओनली प्राण शक्ति डायग्नोसिस देंगे हम आपको, उसके साथ आपका कस्टमाइज्ड प्रैक्टिस कुंभक प्रैक्टिस आएगा। 22 गाइडेड सेशंस रहेंगे और एक्सेस टू वीडियो जो हम आपको देंगे, वीडियो वो 1 साल का रहेगा। PDFs, रिटन इंस्ट्रक्शंस, डेली प्रैक्टिस ट्रैकिंग, सिंपल डिटॉक्स मेथड्स आपको सिखाएंगे एंड मेंटल सपोर्ट आपको 7 डेज पर वीक रहेगा। आपको एक ग्रुप में डाला जाएगा जहां आप अपने चैलेंजेस जो भी प्रॉब्लम्स है वो आप पूछ सकते हैं, मेंटर से कनेक्ट हो सकते हैं। यूनिक मेंटल प्रैक्टिसेस दिए जाएंगे आपको, है ना, ताकि आप अपने मन को भी थोड़ा शांत कर सके। और लाइफस्टाइल चैलेंजेस दिए जाएंगे, हठ कुंभक प्रैक्टिसेस सिखाई जाएंगी बॉडी अलाइनमेंट के लिए और बैलेंस के लिए। और सबसे बड़ी बात यह है कि आपको प्राइसलेस एक्स्ट्रास दे रहे हैं, वो क्या है, स्वामी जी के साथ सेशन, क्वेश्चन आंसर सेशन रहेगा, लाइफ टाइम इनवाइट रहेगा स्वामी जी के साथ स्पेशल पूर्णिमा सेशंस पर, एंड नॉलेज लाइक नो अदर। ओके, सो हम जानेंगे ये हमारे प्रोग्राम टीम में कौन रहे। सबसे पहले प्रोग्राम डिजाइन कर रहे हैं स्वामी जी, वो प्राण शक्ति डायग्नोसिस और कस्टमाइजेशन में उनका ही रोल रहता है। हर एक की इंडिविजुअल डायग्नोसिस स्वामी जी खुद करते हैं। हमारे चीफ मेंटर है नवनीत जी, वो पूरे प्रोग्राम को हैंडल करते हैं, ओवरसीज द प्रोग्राम डिलीवरी। एंड ये क्लासेस, ये ट्रेन्ड प्रोफेशनल्स जिनको हम कुंभक मेंटर्स बुलाते हैं, वो कंडक्ट करते हैं। आप देख सकते हैं दर्शना जी, नम्रता, माई सेल्फ, स्मिता जी एंड सौरभ जी, दे आर प्रोग्राम मेंटर्स, दे विल बी गाइडिंग यू थ्रू दिस 90 डेज जर्नी। ओके, एंड दे विल कंडक्ट प्रैक्टिस सेशंस, दे विल वॉच एवरीवन इन द क्लास, क्लैरिफाई द डाउट्स, एंड व्हाट्सएप ग्रुप सपोर्ट जो 8 AM to 8 PM रहेगा एवरी डे। ओके, हाँ, तो प्रोग्राम डिलीवरी कैसे होगी, हाउ डू वी डू द क्लासेस? वी कंडक्ट ग्रुप सेशंस लाइव ऑन जूम, जहां आपको कैमरा ऑन करके रहना पड़ता है, नहीं तो आपको वेटिंग रूम में डाल दिया जा सकता है। ओके, यू कैन अटेंड दिस सेशंस थ्रू लैपटॉप एंड मोबाइल। लाइव सेशंस होते हैं, लाइव इंस्ट्रक्टर्स होते हैं, प्रोग्राम इंग्लिश एंड हिंदी दोनों में अवेलेबल है। आपको सेशन रिकॉर्डिंग्स मिल जाएंगी और इंस्ट्रक्शंस इंग्लिश हिंदी दोनों में मिलेंगे। प्रैक्टिस सेशंस होता है जो, वो उसकी रिकॉर्डिंग्स आपको नहीं मिलती, क्योंकि वी एक्सपेक्ट यू टू कम एंड सिट डू द प्रैक्टिस इन फ्रंट ऑफ द इंस्ट्रक्टर्स लाइव, सो दैट वी कैन सी व्हाट यू आर डूइंग। सेशन फ्लो एक बार देख लेते हैं। सो We are focusing on establishing metabolic rhythm and strength throughout this 3 month journey. पहले हम एक प्री ओरिएंटेशन में शामिल होंगे, वहां आपको बताया जाएगा हाउ टू डू कुंभक, हाउ टू मैनेज अदर प्रैक्टिसेस, अगर आप कुछ योगा एरोबिक्स वगैरह कर रहे हैं, जिम कर रहे हैं, वो कैसे मैनेज करेंगे। वीक 1 और 2 हफ्ते हम बेसिक कुंभक प्रैक्टिसेस सीखेंगे, डायग्नोसिस फॉर्म वगैरह भरेंगे। Week 3 onwards आपको एडवांस्ड कुंभक मॉड्यूल दिया जाएगा और आपको इवनिंग प्रैक्टिसेस भी वहां इंट्रोड्यूस करे जाएंगे। Week 6 onwards आपको कस्टमाइज्ड कुंभक प्रैक्टिसेस, क्लैरिफिकेशन सेशन वगैरह सब कुछ दिया जाएगा। ओके, सो मंथ 2 onwards हम क्या करते हैं,
lifestyle challenges, special meditation techniques, hatha kumbhak for body alignment and balance. ये सीखेंगे. मंथ थ्री में सिम्टोमैटिक ट्रैकर के बारे में हम डिस्कस करते हैं, जहां हम आपको मेडिसिन रिडक्शन के बारे में, दवाइयां कैसे रिड्यूस करनी है, स्टॉप करनी है, उसके बारे में बताएंगे. और मंथ थ्री आपको हम सब्सक्रिप्शन बेस्ड एक्टिव सपोर्ट, जो कि ऑप्शनल है, वो उसके बारे में भी बताएंगे. प्रैक्टिस सेशन सुबह और शाम होती है, सुबह 7 बजे और शाम को 7:30 बजे. हाउ लॉन्ग डज इट, कुछ कॉमन क्वेश्चंस हैं. देयर आर फ्यू कॉमन क्वेश्चंस. हाउ लॉन्ग डज इट टेक? तो अगर आपको रिवर्स करना है अपना कंडीशन, तो सबसे पहले हम इस चीज को दिमाग में रखेंगे कि हमारी प्रॉब्लम कितने दिनों से है, कितने सालों से. हम 20 साल से, 30 साल से, 40 साल से डायबिटीज में हैं, तो वी विल नॉट एक्सपेक्ट कि वो एक दिन में, दो दिन में, एक महीने में, तीन महीने में वो ठीक हो जाए. सो इट कैन टेक समवेयर अराउंड 3 months टू 1 year, डिपेंडिंग अपॉन द सिवियरिटी ऑफ द डिजीज. हाउ डू आई हैव टू डू इट फॉर लाइफ? नो. जब तक आपका सिस्टम स्ट्रेंथन नहीं हो जाता, वी टेल यू टू कंटिन्यू द प्रैक्टिस. सो टिल 6 months एटलीस्ट यू नीड टू कंटिन्यू. डज इट वर्क फॉर ऑल एज ग्रुप्स? ये प्रोग्राम 16 years एंड अबव के लिए है. अगर उससे उम्र में कोई कम है, 16 years से नीचे है कोई, तो वो आप हमारे साथ संपर्क में रहें. आपको किड्स प्रोग्राम के बारे में अलग से बताया जाएगा. ओके. साइड इफेक्ट्स कुछ है? नहीं, साइड इफेक्ट्स कुछ नहीं है, क्योंकि आप अपने ही बॉडी के मैकेनिज्म को यूज कर रहे हैं, अपने ही ब्रेथ को यूज करें. सो डू आई हैव टू लीव मेडिसिन ऑन ज्वाइनिंग? नहीं, मेडिसिन आपको नहीं छोड़ना, क्योंकि आपको उसकी आदत हो गई है. पहले सिस्टम को फिक्स करेंगे, स्ट्रेंथन करेंगे, देन वी विल थिंक अबाउट ड्रॉपिंग द मेडिसिन एट द एंड. ओके, द कॉमन पॉइंट्स आई विल जस्ट रिपीट अगेन. ऑल क्लासेस आर ऑनलाइन. ये हर रोज नहीं होती, नॉट एवरी डे. ये एक शेड्यूल के हिसाब से हमारे सेशंस होते हैं. ड्यूरेशन कितना होता है मेन सेशन का? 60 minutes प्लस Q&A. प्रैक्टिस सेशंस का ड्यूरेशन, इट इज अंडर 60 minutes. क्लास रिकॉर्डिंग्स ऑफ एवरीथिंग टॉट एंड इंस्ट्रक्शंस आर प्रोवाइडेड. ठीक है, प्रैक्टिस सेशंस प्रोवाइड नहीं करते हम, रिकॉर्डिंग उसकी प्रोवाइड नहीं करते. ओके. हाँ, तो जो पूछ रहे थे टाइमिंग्स और डेट वगैरह, तो हमारे पास 2 batch options है और टाइम ऑप्शंस है. आप इनमें से अपने अवेलेबिलिटी के हिसाब से आप चूज कर सकते हैं. यू कैन चूज फ्रॉम बोथ द डेट्स. 1 batch इज स्टार्टिंग ऑन January 11th, 2024, थर्सडे. टाइमिंग 7 to 8 AM. अनदर बैच इज स्टार्टिंग ऑन सैटरडे January 13th. टाइम 8 to 9 AM. एंड दिस इज वीकेंड ओनली बैच. द सैटरडे बैच वो सिर्फ सैटरडे और संडे को ही होंगी. अच्छा, तो थोड़ा हम आपसे पूछेंगे कि आप अपने डायबिटीज के इलाज के लिए आज तक आपने कितना खर्चा होगा, इसका कैलकुलेशन करें. हाँ, और कितना हम खर्च देते हैं, आप वो चैट बॉक्स में इसके बारे में लिख सकते हैं. तो आपने आज तक कितना खर्चा है, या फिर कितना खर्चा होता है हमारा जनरली? हाउ मच डू वी स्पेंड इन द मेडिसिन, इन एंटी हाइपरटेंसिव, लिपिड लोअरिंग स्टैटिन, विटामिन, एंटी कोगुलेंट्स, लैक्सेटिव्स, ग्लूकोमीटर्स, ट्रिप्स, टेस्ट, डॉक्टर विजिट्स, अदर नॉन एलोपैथिक ट्रीटमेंट्स, ये इन सब में हम कितना खर्चा करते हैं, आप बता सकते हैं. प्लीज पार्टिसिपेट इन द चैट बॉक्स. ओके, सो इजंट इट टाइम टू इन्वेस्ट इन समथिंग दैट वर्क? खर्चा तो लाखों में है जैसा हमने देखा, तो इजंट इट टाइम टू इन्वेस्ट इन समथिंग दैट वर्क्स? Something that strengthens the metabolism, something that increases resilience and tolerance, and something that will stop further complications. हमारे पास दूसरे courses हैं जो market में available हैं, जिनका cost 80,000 से लेके 1.5 lakh per year होता है, जिसमें आपको patches लगाने पड़ते हैं, constant level tracking करनी पड़ती है, strict diet follow करना पड़ता है. Life तो मतलब life से खुशी हटा, हर वक्त स्ट्रिक्टली उसको फॉलो करना. ओके, सो
ये सब जो हम आपको प्रोवाइड करेंगे जिसके बारे में पहले बताया, वो उसकी वैल्यूएशन 43,800 आती है, लेकिन ये सारे चीज हम आपको इतने में नहीं दे रहे. सो व्हाट इज द कोर्स प्राइस? सो इफ यू आर रेडी टू इन्वेस्ट ऑन योर हेल्थ, ऑन योर सिस्टम, द प्रोग्राम फी इज 1x7999. This is for 3 month program and for the first 21 seats only. 21 seats ke fill up hone ke baad ye pricing 8499 pe jayega, which is the original price of the course. Agar aap do installment mein pay karna chahte hain, wo option bhi hai. 5000 aapko abhi dena hoga and 4000 in the fourth week. So this is one time investment to avoid future expenses. Okay. So how to enroll? Enroll कैसे करेंगे? You make payment online methods, आप debit card, credit card, UPI, net banking कैसे भी आप payment कर सकते हैं. Price आपका 7999 for first 21 seats, early bird offer है ये. And उसके बाद आपको screenshot share करना है WhatsApp group पे. अपना पूरा नाम, ईमेल एड्रेस और व्हाट्सएप नंबर आप अपने हमारे ग्रुप में शेयर कर सकते हैं, या ग्रुप एडमिन्स के साथ शेयर करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा, आपको क्लास ग्रुप में डाल दिया जाएगा उसके बाद. ओके, तो अपने चैट बॉक्स में भी हमने शेयर कर दिया है हाउ टू एनरोल. दिस इज द QR, आप अभी चाहे तो इसको स्कैन कर सकते हैं एंड डायरेक्टली पे कर सकते हैं. If you wish to pay using this QR code, you can do it right away. And we will take all your questions, the ones that we are getting in the chat box, after this. So please be seated. If you want to connect with us, you can call us at the given numbers on the screen, or you can drop your numbers also in the chat box. Aapko agar koi bhi queries hain, if you have further questions, please drop your numbers in the chat box. The team will connect with you. हाँ, स्वामी जी ने वो एक्सप्लेन किया है हाउ इट वर्क्स, सो वी विल शेयर द रिकॉर्डिंग विथ यू. डू वॉच इट अगेन एंड यू विल अंडरस्टैंड हाउ कुंभक थेरेपी वर्क्स. सो दिस इज हाँ, वी हैव क्वेश्चंस, वी विल टेक इट. स्वामी जी इज हियर, सो यू कैन आस्क योर क्वेश्चंस. जस्ट गिव मी अ मोमेंट प्लीज. यू विल ऑल्सो जस्ट फिल दिस पोल विच इज कमिंग इन फ्रंट ऑफ यू. And let us know if the webinar was useful for you and if you would like to enroll in the program.